A very warm good afternoon to all of you students. I am Prince standing here before all of you with the objective to help you in economics. As you know very well that we are discussing microeconomics chapter 3, consumer equilibrium cardinal approach. On Saturday, I taught you about the basic fundamentals of cardinal approach, like what is meant by utility, what is the distinguish between cardinal approach and ordinal approach, who has given the cardinal and ordinal approach, and what is the subject matter of cardinal approach, and what is the little bit subject matter of ordinal approach. I had thrown light on the ordinal approach in the some extents. After that, I told you about the estimation of total utility and marginal utility, how to calculate TUX and MUX. Then I narrated about the relation between total utility and marginal utility. And after that, I threw light on the law of diminishing marginal utility with the help of tabular and diagrammatically presentation, right? In today's class, students, we have to sketch over consumer's equilibrium one commodity case, right? Now, to understand the consumer equilibrium in one commodity case, it is very, very important to note here that what is meant by a consumer's equilibrium, ठीक है? Consumer equilibrium किसको बोला जाता है? सबसे पहला question तो ये आता है, ठीक है? Consumer equilibrium refers to a situation when a consumer has no tendency to change his expenditure, okay? Consumer equilibrium हम ये बोलते हैं कि consumer equilibrium is a such a situation wherein a consumer gets maximum satisfaction out of his given income and he has no tendency to change his expenditure, okay? First of all, let me write here the meaning of a consumer equilibrium. I can write here meaning of consumer equilibrium, okay? Now, consumer's equilibrium, consumer's equilibrium refers to a situation, wherein a consumer gets maximum satisfaction, out of his given income, right, and he has no tendency, to change his expenditures. Understand? Okay, this is known as a consumer's equilibrium. कि consumer equilibrium वो situation होती है जिसमें consumer अपनी दी गई income को different goods and services पर इस तरीके से खर्च करता है जिससे कि उसको maximum satisfaction मिले और वो अपने खर्चों को constant रखता है, ठीक है? ये है consumer equilibrium का अर्थ, meaning है इसका, ठीक है? इसके बाद है next हम बात करेंगे इसकी assumptions. कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कुछ एजम्पशंस होती हैं, यानी कि ये जो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम हमें स्टडी करना है, इट हैज अ फ्यू एजम्पशंस, ठीक है? फर्स्ट एजम्पशन हम बात लेकर के चलते हैं कि रैशनल कंज्यूमर, फर्स्ट इज रैशनल कंज्यूमर. व्हाट डज इट मीन? It means that a consumer is a rational and he knows very well that which commodity should he consume and which commodity can provide him maximum satisfaction. ठीक है? उसे पता है कि उसको कौन सी commodity का consumption करना है जिससे कि उसको क्या मिले, ज़्यादा से ज़्यादा satisfaction मिले, वो उसी commodity को क्या करेगा, consume करेगा. ये एक मान्यता है consumer equilibrium की, कि हम मान लेते हैं कि उपभोक्ता जो है वो समझदार है और वो अपने डिसीजन स्वयं ले सकता है, ठीक है? दिस इज द फर्स्ट एजम्पशन. सेकंड एजम्पशन इसकी है हमारे पास कार्डिनल यूटिलिटी या कार्डिनल नंबर्स, ठीक है? आप यहां पर कार्डिनल नंबर्स भी बोल सकते हो या यहां पे आप कार्डिनल यूटिलिटी लिख लो, क्योंकि हमें जो यूटिलिटी मिल रही है वो किसमें मिल रही है, नंबर्स में मिल रही है, ठीक है? कार्डिनल यूटिलिटी का मीनिंग यहां पर क्या हुआ कि
जो प्रोफेसर सॉरी डॉक्टर मार्शल ने जो कॉन्सेप्ट दिया है कि जो यूटिलिटी है इट कैन बी मेजर्ड इन द फॉर्म ऑफ कार्डिनल नंबर्स लाइक 1, 2, 3 एटसेट्रा, कि उनको हम नंबर्स के अंदर क्या कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद थर्ड है हमारे पास बच्चों इंडिपेंडेंट यूटिलिटी। इंडिपेंडेंट यूटिलिटी अब देखो, इट इज ऑल्सो बींग एज्यूम्ड हियर दैट ईच एंड एवरी कॉमोडिटी प्रोवाइड्स सेपरेट यूटिलिटी टू अ कंज्यूमर एंड ईच कॉमोडिटी हैज इट्स ओन यूटिलिटी विच कैन नॉट बी कंपेरेबल विथ अदर्स, ठीक है, जिसकी हम दूसरे के साथ तुलना नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि देखो, एक तरफ हमने लिया वॉटर, आई कैन टेक हियर वॉटर, अंडरस्टैंड, ठीक है, और दूसरी तरफ मैं लेता हूं चपाती, एक तरफ हमने लिया मेडिसिन टी, अंडरस्टैंड, ठीक है। ये मैंने यहां पे क्या लिखा है, आई हैव रिटन हियर फ्यू कॉमोडिटीज, ओके, वाटर, चपाती, मेडिसिन, टी, अंडरस्टैंड। नाउ इट इज बीइंग अज्यूम्ड हियर दैट ईच एंड एवरी कॉमोडिटी विल प्रोवाइड द सेपरेट यूटिलिटी, ठीक है। एक पर्सन को जो वाटर को पीने से जो सेटिस्फैक्शन मिलेगा, उस वाटर की सेटिस्फैक्शन से हम चपाती की सेटिस्फैक्शन का कंपैरिजन नहीं कर सकते। इंसान जब चपाती को कंज्यूम करेगा तो उससे मिलने वाली जो सेटिस्फैक्शन होगी दैट विल बी डिफरेंट सेटिस्फैक्शन। अगर उसकी तबीयत खराब है, ही इज नॉट फीलिंग वेल, तो वो क्या, उसको क्या लेना पड़ेगा, ही विल हैव टू टेक मेडिसिन, ठीक है। तो मेडिसिन से मिलने वाली जो यूटिलिटी है वो हम चपाती से मिलने वाली यूटिलिटी से उसको कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि वो दोनों क्या होंगी, आपस में अलग होंगी। इसी तरीके से आपकी यू आर फीलिंग हेडेक, तो आपने यू हैव टेकन अ वन कप ऑफ अ टी, सो टी विल प्रोवाइड यू सेपरेट यूटिलिटी एंड द यूटिलिटी विच हैज बीन एक्वायर्ड फ्रॉम टी इट विल बी इंटायरली डिफरेंट फ्रॉम द यूटिलिटी एक्वायर्ड बाय वाटर, चपाती एंड मेडिसिन, अंडरस्टैंड। सो स्टूडेंट्स, माई मीन टू से हियर दैट वी अ कंज्यूमर, वी बींग अ कंज्यूमर कंज्यूम डिफरेंट काइंड ऑफ कॉमोडिटीज विद द ऑब्जेक्टिव टू एक्वायर मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन, बट द प्रॉब्लम इज ईच एंड एवरी कॉमोडिटी प्रोवाइड्स अस इंडिपेंडेंट यूटिलिटी, मीन्स दैट ईच कॉमोडिटी हैज अ सेपरेट यूटिलिटी एंड इट कैन नॉट बी कंपेयर विद द यूटिलिटी फ्रॉम अनदर कॉमोडिटी, अंडरस्टैंड। दिस इज आर थर्ड एजम्पशन, राइट। एज फार एज द फोर्थ एजम्पशन इज कंसर्न, फोर्थ एजम्पशन इज अ मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी इज अ कॉन्स्टेंट। मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी इज कॉन्स्टेंट, ठीक है, कि मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी जो है वो क्या रहता है, कॉन्स्टेंट रहती है। मेरी बात सुनो बेटा, एक तो एक तरफ होता है हमारे पास कॉमोडिटीज जो हम लेते हैं, दूसरी तरफ होती है उससे मिलने वाली यूटिलिटी, जिसको हम क्या बोलते हैं, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कॉमोडिटी, ठीक है। और मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी का मतलब क्या है, कि ये कॉन्स्टेंट रहती है। इसका अर्थ क्या हुआ, मान लो कोई भी कॉमोडिटी कंज्यूम की जाती है, कोई भी कॉमोडिटी फ्री में तो नहीं दी जाती, नो कॉमोडिटी इज गिवन टू अस एट अ फ्री ऑफ कॉस्ट, बीइंग अ कंज्यूमर वी हैव टू पे समथिंग टू सेलर, ठीक है, हमें सेलर को कुछ ना कुछ पे करना पड़ता है, तभी हम एज अ कंज्यूमर उस कॉमोडिटी को कंज्यूम कर पाते हैं, ठीक है। तो लेट सपोज यहां पर हम बात करते हैं प्राइस की, ठीक है, यानी कि किसी भी कॉमोडिटी के लिए जो हम प्राइस देते हैं वो क्या रहता है, कॉन्स्टेंट, यानी कि प्राइस जो है वो कंज्यूमर को देना ही पड़ेगा एट एवनी कॉस्ट, इसके अलावा Without paying amount, a consumer cannot consume anything because nothing is given to a consumer at a free of cost. Understand? So here we have understood the meaning of a consumer equilibrium. And as far as a consumer equilibrium is concerned, it has four assumptions. And first assumption is consumer is a rational. Second means consumer is a rational. He knows very well that which commodity should he consume and which commodity provides him maximum satisfaction. After that, as far as the cardinal utility means that each and every commodity provides a utility which can be measured in the form of numbers like 1, 2, 3, etc. Right? After that, we can talk about independent utility. I have already told you that each and every commodity provides a separate utility which cannot be compared from the utility of another commodity. I have written the names of four
sugar, different commodities, water, chapati, medicine, tea. And all these commodities provide separate utility, okay, which cannot be compared with the utility from another commodity. After that, marginal utility of money is constant. I told you, whenever a consumer buys something, he has to pay something for it, because nothing is given to a consumer at a free of cost. Okay, so payment jo hai wo kya rehti hai, uski constant rehti hai, wo usko deni hi padegi. Theek hai, ab yehi to ho gaya hamara basic. Theek hai, iske baad ab dekho hame understand kya karna hai. Hame understand karna hai consumer's equilibrium in one commodity case. Theek hai, consumer equilibrium in one commodity case I will teach you in a very very simple way. Theek hai, bilkul simple tarike se one commodity case main aapko samjhaunga, and I hope that you all will be able to understand it properly. Understand? Now listen to me. One point I can write here, that consumer equilibrium can be understood by two ways. एक तरफ क्या है कि मान लो एक कंज्यूमर अगर एक कॉमोडिटी को कंज्यूम करता है तो वो संतुलन में कब होगा, और अगर एक कंज्यूमर टू कॉमोडिटीज को कंज्यूम करता है तो वो संतुलन में कब होगा. ठीक है, तो जो टू कॉमोडिटीज वाला केस है, दिस इज लिटिल बिट टेक्निकल एंड लिटिल बिट मोर टफर इन कंपेरिजन टू द वन कॉमोडिटी केस. सो सेकेंड कॉमोडिटी केस जो है आई विल टीच यू टुमारो. जो आज की क्लास में हमें क्या अंडरस्टैंड करना है, सिर्फ वन कॉमोडिटी केस. अंडरस्टैंड, देखो अब यहां पे हम लिखते हैं कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम इन वन कॉमोडिटी केस, कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम विद द हेल्प ऑफ वन कॉमोडिटी केस. ओके, नाउ टू अंडरस्टैंड दिस लेट मी टेल यू that purchasing of a commodity by a consumer, purchasing of a commodity by a consumer depends upon following three factors. बेटा हमारे पास तीन फैक्टर्स हैं जिन पर ये डिपेंड करती है परचेसिंग एक कंज्यूमर की. ठीक है, वो कौन कौन से फैक्टर्स हैं. फर्स्ट है हमारे पास पी एक्स, सेकेंड है हमारे पास पी एक्स, सेकेंड है एम यू एक्स, और थर्ड आता है बच्चे एम यू एम. अंडरस्टैंड, पी एक्स, एम यू एक्स एंड एम यू एम, इन तीन के ऊपर हमारी कॉमोडिटी कि जो परचेसिंग है, खरीद है, किसी भी वस्तु की खरीद जो है वो इन तीन चीजों पर निर्भर करती है. ठीक है, इसका मतलब क्या है, देखो px का जो मीनिंग होता है, इट मींस दैट प्राइस ऑफ x कॉमोडिटी, प्राइस ऑफ x कॉमोडिटी, px का मतलब क्या है, प्राइस ऑफ द x कॉमोडिटी. mux का मतलब क्या हुआ, मीनिंग है मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कॉमोडिटी. गॉट इट. ठीक है, थर्ड है हमारे पास एम यू एम, स्टैंड फॉर मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी, जिसको मैंने आपको क्या वो मैं बताया था प्राइस, जिसको मैंने क्या कहा कि ये क्या रहती है, कॉन्स्टेंट. अंडरस्टैंड. ठीक है, तो अब हमें इन तीनों के बेसिस पर ही, यहां पे मैंने इसको रब कर दिया है क्योंकि आई नीड अ स्पेस टू राइट. ओके, तो हमें क्या समझना है कि परचेसिंग जो है वो तीन फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, पी एक्स पर, एम यू एक्स पर और एम यू एम पर. राइट, अब इसी वन कॉमोडिटी केस को हम टेबल और डायग्राम से अंडरस्टैंड कर सकते हैं. देखो बेटा, परचेसिंग हमने यहां पे लिख दी, हमने तीन पॉइंट्स लिखे, थ्री फैक्टर्स विच आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, फर्स्ट पी एक्स, एम यू एक्स, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कॉमोडिटी एंड मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी. अंडरस्टैंड. ठीक है, इन तीनों के ऊपर कंज्यूमर की जो खरीद है वो निर्भर करती है. ठीक है, अब देखो अब हमें क्या करना है, इसकी टेबल बनानी है सबसे पहले. ठीक है, अब आपने एक कॉमोडिटी जो है उसको प्रूफ करके दिखाना है. ठीक है, एक चीज प्रूफ करनी है आपको. प्रूफ क्या करना है, प्रूफ करना है, ध्यान से देख लो बेटा, जी इज इक्वल टू एस. इसके अंदर क्या प्रूफ करना है, जी इज इक्वल टू एस. ठीक है,
जो जी है, जी हमारे पास क्या है? जी स्टैंड फॉर गेनिंग, यानी कि गेंड हम लिख सकते हैं यहां पर, ठीक है। और एस जो है, एस स्टैंड फॉर सेक्रीफाइस्ड, सेक्रीफाइस्ड, ठीक है। तो हमें गेनिंग और सेक्रीफाइसिंग जो है एक दूसरे के बराबर दिखाना है यहां पर, सेक्रीफाइस्ड, ठीक है। अब देखो टेबल में सबसे पहले हम यहां पे क्या लिखेंगे, यूनिट्स ऑफ एक्स कमोडिटी। इधर देखो बेटा, यूनिट्स ऑफ एक्स कमोडिटी, अंडरस्टैंड, ठीक है। अब यूनिट्स ऑफ एक्स कमोडिटी कितना है हमारे पास, लेट्स सपोज 1, 2, 3, 4 एंड 5, अंडरस्टैंड, ठीक है। आफ्टर दैट यानी कि कंज्यूमर जो है वो 5 जो यूनिट्स हैं एक्स कमोडिटी की कंज्यूम कर रहा है, 1, 2, 3, 4, 5, यहां तक क्लियर हो गया। अब आपको समझना है कि मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कमोडिटी कितना है, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कमोडिटी, MUX, अंडरस्टैंड। सेकेंड स्टेप पर अब मान लो कि कंज्यूमर ने 1 कमोडिटी कंज्यूम करी, कंज्यूमर ने क्या किया, 1 कमोडिटी कंज्यूम करी, तो उसको कितने परसेंट सेटिस्फैक्शन मिला, 50%, क्योंकि यहां पर अब लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी अप्लाई होगा कि जैसे जैसे कंज्यूमर कॉमोडिटीज को कंज्यूम करता चला जाएगा, उससे मिलने वाला जो सेटिस्फैक्शन है वो क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। देन ही हैज कंज्यूम्ड फर्स्ट यूनिट ऑफ एक्स कॉमोडिटी एंड ही हैज अक्वायर्ड 50% सेटिस्फैक्शन, राइट। नाउ द कंज्यूमर हैज कंज्यूम्ड सेकेंड यूनिट ऑफ एक्स कॉमोडिटी, देन ही हैज अक्वायर्ड 40% मार्जिनल यूटिलिटी, अंडरस्टैंड। देन अ कंज्यूमर हैज शिफ्टेड ऑन द थर्ड कॉमोडिटी, ही हैज कंज्यूम्ड थर्ड यूनिट ऑफ एक्स कमोडिटी, ही हैज एक्वायर्ड 30% सेटिस्फैक्शन। आफ्टर दैट अ कंज्यूमर हैज कंज्यूम्ड फोर्थ यूनिट ऑफ एक्स कमोडिटी, ही हैज एक्वायर्ड 20% सेटिस्फैक्शन। एंड देन इन द लास्ट, व्हेन ही कंज्यूम्स फिफ्थ यूनिट ऑफ एक्स कमोडिटी, ही हैज एक्वायर्ड 10% सेटिस्फैक्शन, अंडरस्टैंड, ठीक है। तो ये तो क्या था, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कमोडिटी, ठीक है। अब वन कमोडिटी केस की मैं आपको एक कंडीशन बता दूं, इक्विलिब्रियम कंडीशन, इक्विलिब्रियम कंडीशन, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट राइट हियर। इक्विलिब्रियम कंडीशन होती है MUX इज इक्वल टू PX, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कमोडिटी इज इक्वल टू प्राइस ऑफ एक्स कमोडिटी। यहां पर भी क्या है, गेनिंग और सेक्रीफाइस में MUX इज इक्वल टू PX, यही हमें बात प्रूव करनी है, ठीक है। तो यहां पर बेटा जो मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स है, इसका मतलब क्या हुआ कि यूटिलिटी कितनी गेन्ड है, जी स्टैंड फॉर गेनिंग, कि यूटिलिटी हमें इतनी मिली, इतनी कॉमोडिटीज को हमने कंज्यूम किया और इतनी हमें क्या मिल गई, मार्जिनल यूटिलिटी, ठीक है। अब हमारे पास ये फर्स्ट कॉलम हो गया, सेकेंड हो गया, अब हमें थर्ड में बात करनी है PX, मार्जिनल प्राइस ऑफ एक्स कमोडिटी, ठीक है। यानी कि प्राइस ऑफ एक्स कमोडिटी ये हमने यहां पे क्या मान लिया है, लेट्स सपोज वी अज्यूम हियर रुपीज 20 इज अज्यूम्ड टू बी कांस्टेंट, इट इज अज्यूम्ड टू बी कांस्टेंट, कि हमने हर एक यूनिट का जो प्राइस है 20 वो क्या मान लिया है, कांस्टेंट मान लिया है, ठीक है। इसके बाद देखो बेटा, अब देखो, और ये जो प्राइस होगा इसको हम क्या बोलेंगे, सेक्रीफाइसेस, ठीक है। सेक्रीफाइस क्यों बोलेंगे, क्योंकि प्राइस के फॉर्म में हमें, क्योंकि एक कंज्यूमर है, उसको कुछ ना कुछ क्या करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा, प्राइस के फॉर्म में उसको कुछ ना कुछ देना पड़ेगा। अगर वो फर्स्ट कमोडिटी कंज्यूम करता है तो उसको तो भी पैसे देने पड़ेंगे, सेकंड करता है तो भी अमाउंट देना पड़ेगा, थर्ड करता है तो भी अमाउंट देना पड़ेगा, फोर्थ और फिफ्थ, हर एक यूनिट के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ अमाउंट पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब देखो यहां पर 20, 20, 20, 20 एंड 20, ठीक है। सारे हर एक पॉइंट पर मैंने 20 मान लिया, यानी कि कहने का मतलब यह है कि कंज्यूमर को हर एक कॉमोडिटी को पे करने के लिए, सॉरी कंज्यूम करने के लिए, ही हैज टू पे 20 रुपीज पर यूनिट ऑफ एक्स कॉमोडिटी, अंडरस्टैंड। तो यहां पर जो 20 है वो हमने क्या मान लिया, कॉन्स्टेंट मान लिया, ठीक है। अब हमने क्या करना है, यूटिलिटी ड्राइव्ड, अब हमें यूटिलिटी ड्राइव्ड यूटिलिटी निकालनी है। यूटिलिटी कैसे निकालनी है, कैसे निकलेगी हमारे पास, MUX
माइनस पी एक्स कर दो, ठीक है, या आप कर दो जी माइनस एस, यानी कि गेनिंग माइनस सेक्रीफाइस, ठीक है। आप देखो करो तो हमें कैसे पता चलेगा, 50 माइनस 20 किया कितना आया 30, ठीक है, इसके बाद 40 माइनस 20 20 राइट, इसके बाद 30 माइनस 20 कितना हुआ 20 राइट, देन 20 माइनस 20 जीरो, 10 माइनस 20 माइनस 10, ठीक है। अब देखो यहां पर आपको क्या समझ में आ रहा है, ठीक है, अब देखो कीमत कितनी पे करनी पड़ रही है 20 रुपीज, मिला कितना यूटिलिटी, हमें एक्चुअल यूटिलिटी कितनी मिली 30%, 20% देना पड़ रहा है, ठीक है, और 20 यहां पर है, ठीक है, इसके बाद 20 यहां पर है, 30 माइनस 20 यहां पर 10 आएगा बेटा, गलती होगी सॉरी, 10 फिर 0 फिर यहां पर क्या आएगा माइनस 10, ठीक है। अब देखो अगर इस सिचुएशन, एक तो ये वाली सिचुएशन होगी, एक ये वाली और एक ये वाली, ठीक है, तीन सिचुएशंस बन गई, इसको हम मान लेते हैं दिस इज द फर्स्ट सिचुएशन, दिस इज द सेकंड सिचुएशन, दिस इज द थर्ड सिचुएशन, ठीक है। यहां पर देखो, यहां पर हमारे पास जो इक्विलिब्रियम है, इक्विलिब्रियम किस स्टेज पर है, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कमोडिटी और ये कहां पर बराबर है, यहां पर, अंडरस्टैंड, ठीक है। अब मार्जिनल यूटिलिटी कितना है 20 और यहां पर भी कितना है 20, इसको यहां पे लिख लो या थोड़ा सा ऊपर लिख लेते हैं इसको, ठीक है। अब रिजल्ट्स हमारे पास क्या निकल रही हैं, ये तो हमारे पास क्या है प्राइस फॉर्म में PX, ठीक है। अब देखो यहां पर कितना था, अब मार्जिनल यूटिलिटी और प्राइस PX कितना है, दोनों एक दूसरे के बराबर है, बराबर है ना, तो यहां पर क्या हो गया MUX इक्वल टू PX, अंडरस्टैंड, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कमोडिटी इज इक्वल टू प्राइस ऑफ एक्स कमोडिटी, ठीक है। तो ये वाली जो सिचुएशन होगी इसको हम क्या बोलेंगे, इक्विलिब्रियम सिचुएशन, कौन सी सिचुएशन बोलेंगे, इक्विलिब्रियम, क्यों, क्योंकि यहां पर हमारा गेन और जो सेक्रीफाइस है वो क्या है, बराबर है। अगर आप यहां पे देखो गेनिंग 50 है, सेक्रीफाइस कितने का 20 का, 40 गेन हो रहा है सेक्रीफाइस 20 का, ये गेनिंग हो रही है और सेक्रीफाइस कितने का हो रहा है 20 का, तो ये एरिया जो है ये तो किस में जा रहा है, प्रॉफिट में जा रहा है, अंडरस्टैंड, यहां पर कंज्यूमर जो है वो कंजम्पशन अपना कंटिन्यू रखेगा, ठीक है। इसके बाद ये वाली सिचुएशन पर क्या है कि यहां पर MUX और PX दोनों क्या हो चुके हैं बराबर, तो ये कंज्यूमर की इक्विलिब्रियम कंडीशन हो जाएगी, ठीक है। और अगर ये वाली सिचुएशन देखते हो 10 और 20, वो मार्जिनल यूटिलिटी कितनी है 10 और पे कितना करना पड़ रहा है ज्यादा, तो यानी कि इस सिचुएशन में तो क्या पे है कि मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कम्युनिटी इज ग्रेटर देन PX है, तो ये तो बेनिफिट वाली सिचुएशन हो गई, ठीक है। इसके बाद है ये वाली जो सिचुएशन है, यहां पे MUX इक्वल टू PX दोनों बराबर हैं, तो ये इक्विलिब्रियम हो गया। यहां पर क्या है, इस सिचुएशन पे MUX जो है वो लेस देन है किसके, PX के, तो ये वाली सिचुएशन क्या हो जाएगी, लॉस में यहां पर कंज्यूमर अपना कंजम्पशन करना बंद कर देगा, ठीक है। तो अब मैं ये वाली पॉइंट को मैं रिमूव कर देता हूं, ठीक है, और यहां पर हम बना लेते हैं डायग्राम, ठीक है। इसको यहां पर ऐसे लिख दो PX रुपीज 20 सेक्रीफाइस, ठीक है, और इसको क्या माना गया है, एज्यूम्ड टू बी कॉन्स्टेंट, ठीक है। और ये जो डिस्क्रिप्शन वाला एरिया है ना बेटा, इसको थोड़ा सा और अलग मैं तुम्हें लिखवा देता हूं, यहां पे डिस्क्रिप्शन कर लो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आप यहां लिखो फर्स्ट स्टेज पे MUX इज ग्रेटर देन PX, कंज्यूमर विल कंटिन्यू हिज प्रोडक्शन, कंज्यूमर विल कंटिन्यू हिज प्रोडक्शन, सॉरी यहां पे आएगा कंजम्पशन, ठीक है,
और यहां पर क्या हो जाएगा, एम यू एक्स इक्वल टू पी एक्स, तो ये क्या हो जाएगी, इक्विलिब्रियम कंडीशन। और यहां पे क्या है, एम यू एक्स इज लेस देन पी एक्स, तो ये वाली सिचुएशन लो स्लोप पे आ जाएगी। और यहां पर क्या होगा, अ कंज्यूमर विल नॉट कंज्यूम, दैट्स इट। ठीक है, अब देखो इसका इक्विलिब्रियम जो डायग्रामेटिकली एक्सप्लेनेशन है वो देखो कैसे करनी है। ओ एक्स एक्सिस, ठीक है, यहां पर हमने ले लिया ओ वाई एक्सिस, ठीक है, एक तरफ हमने ले लिया यूनिट्स ऑफ एक्स कमोडिटी, ठीक है, हियर वी हैव टेकन मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कमोडिटी। ठीक है, अब देखो मार्जिनल यूटिलिटी में क्या हुआ, 10, 20, 30, 40 एंड 50, इज इट क्लियर। ठीक है, अब ये जो पॉइंट है यूनिट ऑफ कमोडिटी, ये कितना है, 1 to 5, यहां पे लिख लिया 1, 2, 3, 4 एंड 5, इज इट क्लियर। ठीक है, अब देखो सबसे पहले तो 2020 प्राइस जो है वो क्या रहता है, कांस्टेंट। इकोनॉमिक्स में जो भी कमोडिटी हमारी, जो भी प्राइस जो है अगर वो कांस्टेंट रहता है तो वो किसके पहले रहता है, ओ एक्स एक्सिस के। ठीक है, तो ये जो है पीएक्स इस पॉइंट पर चला जाएगा बिल्कुल, ये क्या है पीएक्स, ये पॉइंट मैंने हॉरिजॉन्टल क्यों लिखा है, हॉरिजॉन्टल का कारण क्या है, पीएक्स हॉरिजॉन्टल इसलिए लिया गया है बिकॉज प्राइजेस आर एज्यूम्ड टू बी कांस्टेंट, प्राइजेस आर एज्यूम्ड टू बी कांस्टेंट, और जब भी प्राइजेस कांस्टेंट लिए जाते हैं तो वो किसके पहले आ जाते हैं, ओ एक्स एक्सिस के, अंडरस्टैंड। ठीक है, अब देखो वन पर कितना है, वन पर है हमारे पास 50.50 आ गया यहां पर। ठीक है, टू पर कितना है 40, थ्री पर कितना है 30, फोर पर कितना है 20 और फाइव पर कितना है 10। ठीक है, ये 5 पर आ गया। ठीक है, अब ये वाला पॉइंट हमारे पास क्या है, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कमोडिटी। ठीक है, अब इसका ये वाला पॉइंट जो होगा, दिस पॉइंट, ठीक है, फोर्थ यूनिट, ठीक है, और 20 प्राइजेस, ठीक है, और 20 ही हमारे पास यहां पे क्या है, मार्जिनल यूटिलिटी। ठीक है, तो अब यहां वाली सिचुएशन पर, ये वाली जो सिचुएशन है ये क्या होगी, इक्विलिब्रियम की सिचुएशन, किसकी होगी, इक्विलिब्रियम। और इस इक्विलिब्रियम पोजीशन पर हमारे पास क्या हो रहा है, एम यू एक्स इक्वल टू पी एक्स, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कम्युनिटी इक्वल टू पी एक्स, अंडरस्टैंड। ठीक है, और इसको आप थोड़ा सा आगे भी बढ़ा सकते हो वैसे तो। ठीक है, अब देखो ये वाला जो एरिया था, ऊपर वाला एरिया, ठीक है, इस सिचुएशन पर क्या है, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स कमोडिटी इज ग्रेटर देन पी एक्स। ठीक है, ओके, तो यह वाली सिचुएशन तो क्या होगी, प्रॉफिटेबल सिचुएशन, यहां पे कंज्यूमर अपना कंजम्पशन क्या रखेगा, कंटिन्यू रखेगा। इस सिचुएशन पर आता है तो वो इक्विलिब्रियम पे हो जाता है। इससे नीचे अगर जाते हैं, यहां पर जाते हैं इस एरिया के अंदर, तो क्या हो रहा है, एम यू एक्स इज लेस देन पी एक्स, तो ये वाली सिचुएशन जो है ये किस में जा रही है, लॉस में जा रही है। ठीक है, और एक पॉइंट ये बेटा मिड वाला ये भी होता है, इसको हम बोलते हैं कंज्यूमर सरप्लस। क्या बोलते हैं, कंज्यूमर सरप्लस। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अ कंज्यूमर सरप्लस, बाय द वे, कंज्यूमर सरप्लस मींस, देखो द कंज्यूमर वॉज रेडी टू पे 20 रुपीज, कंज्यूमर वॉज रेडी टू पे 50 रुपीज, पे कितने के लिए रेडी था वो 50 रुपीज, और एक्चुअल पे करता कितना है वो 20 रुपीज, तो बीच वाला जो एरिया है वो क्या हो जाएगा, कंज्यूमर सरप्लस। इसको क्या बोलेंगे हम, कंज्यूमर सरप्लस, अंडरस्टैंड। ठीक है, अब कंज्यूमर सरप्लस देखो यहां पे मैं आपको बता रहा हूं कहां लिखूं, ये देखो कंज्यूमर सरप्लस यहां पे लिख देते हैं हम, कंज्यूमर सरप्लस कंज्यूमर सरप्लस का मतलब होता है डिफरेंस व्हाट आ कंज्यूमर इज विलिंग टू पे माइनस
what does he actually pay? ठीक है, अब यहां पर वो पे करने के लिए रेडी कितना था? 50 रुपीज, ठीक है, और पे करता कितना है? 20 रुपीज, आया कितना? 30, अंडरस्टैंड? तो ये जो 30 है इस एरिया में जो बच गया है, ये क्या होगा हमारे पास? कंज्यूमर सरप्लस, ठीक है, और ये वाला एरिया हमारा किसमें होगा? इक्विलिब्रियम पर, अंडरस्टैंड? सो आई होप यू ऑल आर क्लियर ऑन द वन कॉमोडिटी केस, ठीक है, और कल की क्लास में हम करेंगे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम विद द हेल्प ऑफ टू कॉमोडिटी केस. सो दिस वॉज ऑल अबाउट कंज्यूमर इक्विलिब्रियम इन वन कॉमोडिटी केस. आई होप यू आर क्लियर ऑन दैट, ठीक है. आप इसकी रिकॉर्डेड क्लास, अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम हो रही है तो यू कैन हियर द रिकॉर्डेड लेक्चर इन द ऐप. अंडरस्टैंड? सो एक इसमें टॉपिक रहता है वन कॉमोडिटी केस. सो रेस्ट पार्ट ऑफ द सेक्शन वी विल डिस्कस टुमोरो इन द क्लास. थैंक यू वेरी मच.